अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं बनाऊँगी डलगोना कॉफ़ी। इसके लिए मैंने 2 टेबलस्पून कॉफ़ी लिया है, 2 टेबलस्पून शक्कर है, 2 टेबलस्पून मैंने गुनगुना पानी लिया है, ये 1 कप मैंने ठंडा दूध लिया है। चलिए बनाते हैं। सबसे पहले मैं बाउल में डालूँगी कॉफ़ी, फिर मैं इसमें डालूँगी शक्कर, अब मैं इसमें डालूँगी गुनगुना पानी। अब इसे अच्छे से बीट कर लेंगे हम, अच्छे से बीट करेंगे हम इसे 5 to 10 मिनट्स के लिए अच्छे से बीट करेंगे। इसका कलर चेंज होने तक, इसे लाइट ब्राउन होने तक हम अच्छे से इसे बीट करेंगे। देखिए अच्छे से फ्लफ़ी ये रेडी हो गया है। अब मैंने 5 to 10 मिनट्स इसे अच्छे से बीट कर लिया है। इसका कलर भी चेंज हो गया है, लाइट ब्राउन कलर हो गया है इसका। मैंने एक मग लिया है, मैंने इसमें आइस क्यूब्स डाला है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी ठंडा दूध, अब मैं इसमें डालूँगी देखिए कितना फ्लफ़ी लग रहा है। देखिए अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ी सी कॉफ़ी को स्प्रिंकल करूँगी मैं। देखिए कितनी अच्छी लग रही है। कॉफ़ी रेडी हो गई है हमारी। देखिए डलगोना कॉफ़ी अब रेडी हो गई है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए। इंशाल्लाह फिर आऊँगी एक नई रेसिपी के साथ। जब तक अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।